तो स्वागत है एक और नई वीडियो साथ में। तो आज की वीडियो होने वाली है हमारी TVS XL 100 के ऊपर। ठीक है, PS4 इंजन है ये। और इसमें एक प्रॉब्लम है, जब ये गाड़ी चलती है ना लगभग 20 से 30 की स्पीड के अराउंड लगभग चलती है, तो ये गाड़ी बहुत जोर से झटके मारती है। ऐसा लगता है कि पीछे वाला व्हील जो है निकल के भाग जाएगा। ठीक है, और वो होती है क्लच की प्रॉब्लम। ठीक है, कई मैकेनिक बोलते हैं कि इसका क्रैंक आवाज़ कर रही है, पर भाई ऐसा नहीं है, इसका खाली बस का क्लच आवाज़ करता है। तो किसी दिक्कत की वजह से मैं इसको दिखा नहीं पाया हूँ। ठीक है, लगभग 30 और 20 की स्पीड में वो बहुत जोर से आवाज़ कर, जैसे ही गाड़ी की रनिंग बन जाती है उसके बाद में गाड़ी गड़गड़ की आवाज़ करती है बहुत बुरी तरह से, जैसे ऐसा टूटा कुछ पहिया निकल के भागा इसमें से। ठीक है, तो वो खाली और कोई आवाज़ नहीं होती क्लच के अंदर, खाली बस होती है वो जो है क्लच शू की। ठीक है, देखो ये दिखा दूँ, इसके पुराने वाले क्लच शू है यहाँ पे, देखो ये। ठीक है, इसके अंदर भी सारा को थोड़ा सा ही मेटल नहीं है, पूरा घिस गया है मेटल इसके अंदर। ठीक है, और अभी इसका कुछ बिगड़ा नहीं है, बस इसका जो मेटल है वो एकदम सही है, पर यहाँ पे इसका लेदर होता है ना, ये इसका बहुत डाउन हो चुका है, मतलब खत्म हो चुका है। ठीक है, दूसरा इसका व्हील है, यानी इसका कवर है इसका। ठीक है, हॉजिंग, ये देखो इसके अंदर ये कट गया पूरा। इसी की आवाज़ आती है क्लच के अंदर, और कोई इसमें कोई दूसरी आवाज़ होती नहीं है। ठीक है, इसी की नॉइज़ होती है वो। और देखो यहाँ पे मैंने इसकी जो है ये TVS के ओरिजिनल स्टीकर मंगाए हुए हैं इसकी। ठीक है, तो ये लगभग ऐसा पड़ता है 950 रुपये का आता है ये। ठीक है, ओरिजिनल जेन्युइन है TVS का, ये कंपनी से आया। ठीक है, 1050 रुपये का कुछ का, और 1222 करके इसकी MRP आती है, तो लगभग ये 980 रुपये का पड़ता है। ठीक है, और ये इसका जो है हॉजिंग है, प्लस हॉजिंग। ठीक है, और ये पड़ता है हमको लगा 550 रुपये का। यहाँ पे 660 MRP है, और कंपनी से लोगों तो बहुत महंगा आता है कंपनी से। उसी को अगर बाहर लोगे तो लगभग 50 से 60 रुपये जो है बाहर सस्ता आता है, तो ये 570 रुपये कुछ का है। ठीक है, तो डालते हैं, और बस यही दिक्कत है, और कोई जो है इसके अंदर दिक्कत होती नहीं है। कॉमन छोटी सी दिक्कत है, समझने के बाद बताए, बहुत से मैकेनिक समझ आते हैं। तो आवाज़ इसी की होती है, क्लच की। ठीक है, क्लच शू की आवाज़ होती है, ये डाउन हो जाते हैं उसके कारण आती है। ठीक है, ये डल जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, गाड़ी का पिकअप भी बढ़िया हो जाएगा, और गाड़ी जो है एकदम बढ़िया स्मूथली रनिंग करेगी। ठीक है, तो पहले इसको कसते हैं, मिलते हैं। तो सब कुछ क्लीन करके ही आपको फिट करना है। तो यहाँ पे पहले इसमें रोलर लगा देते हैं। रोलर के अंदर कोई वाटर मेंशन नहीं है, खाली बस रोलर लगा के आपको जो है क्लच कंट्रोल लगा देना है। और देखो ये है हमारा जेन्युइन TVS का। ठीक है, तो यहाँ पे देखो इसमें बिल्कुल नया है ये। ठीक है, देखो इसमें ज़रा सी भी लाइनिंग नहीं है। और इसको लगा देते हैं। इसका जो पुराना वाला था, पहले वाला था, उसके अंदर देखो कितनी तगड़ी जो लाइनिंग बन गई है, गड्ढेदार लाइनिंग बन गई है इसके अंदर। तो ये प्रॉपर तरीके से खत्म है इसका। ठीक है, तो कभी भी आप इसमें जो है पार्ट डलवाओ क्लच के अंदर, इंजन के अंदर, तो हमेशा जेन्युइन पार्ट डलवाएं। ठीक है, इससे क्या होता है, गाड़ी आपकी बहुत कम खुलती है, और एक लंबे दशक के बाद गाड़ी आपकी खुलेगी। लोकल डलवाओगे तो गाड़ी खुलती रहती है, जितनी खुलेगी गाड़ी की सेटिंग उतनी बिगड़ेगी। ठीक है, तो सीधा लगाते हैं इसका एक वाशर, लगा लेते हैं। इसके बाद में लगाते हैं इसका जो है हम क्लच शू। तो बेसिक इसमें जो है बिक्कियों में, स्कूटियों में ज़्यादातर क्लच शू होते हैं, तो ये क्लच शू का काम करते हैं गाड़ी को रनिंग करने के लिए। ठीक है, और मोटरसाइकिल के अंदर होती है क्लच प्लेट। ठीक है, 4 5 जो भी होती है क्लच प्लेट होती है, 3 4, और इसमें खाली बस क्लच वो काम करता है, ये गाड़ी के एक्सीलेटर पे काम करता है। ठीक है, तो ये है हमने जो है नया मंगाया हुआ था जेन्युइन। ठीक है, इसको कस लेते हैं, ये कस गया यहाँ पर, और उसका वाटर लगा के टाइट कर देते हैं। एंटी क्लोज ये खुलता है, और एंटी चूड़ी होती है। ठीक है, आपको ये जो है उल्टा कसना है, इसके अंदर उल्टी चूड़ी होती है क्रैंक के अंदर। ठीक है, इसको कस लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो है प्रॉपर क्लच कस दी है, और कसते हैं इसका चैम्बर। पैकिंग सही है इसकी, पैकिंग और फटर चेंज करनी है आपको। ठीक है, कसते हैं इसको। तो फाइनल हमने यहाँ पे प्रॉपर तरीके से क्लच कस दी है, ऑल ओके गाड़ी को कर दिया है हमने, और करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। ठीक है, इसमें कोई भी आवाज़ नहीं है, काफ़ी स्मूथ स्टार्टिंग है। ठीक है, दोस्तों मैंने बहुत बार देखा है, कस्टमर जब गाड़ी मैकेनिक के पास में लेके जाते हैं, वो मैकेनिक उसकी आवाज़ चेक करता है। मैंने बहुत बार देखा है, कई बार देखा है, कस्टमर जब गाड़ी तो कंपनी ले जाता है या फिर किसी मैकेनिक को दिखाता है, लोकल मिस्त्री को, तो वो उसमें सही तरीके से चेक करता है गाड़ी को, तो उसमें एक पक्का उसमें 100% ये प्रॉब्लम बताता है कि इसके अंदर इसके इंजन में फॉल्ट है, यानी इसकी क्रैंक आवाज़ कर रही है, इंजन आपको खुलवाना पड़ेगा। ठीक है, तो उसके इसमें कुछ नहीं होता दोस्तों, बस खाली आपको आवाज़ समझना है। ठीक है, बैरिंगों की आवाज़ अलग आवाज़ होती है, और क्रैंक की अलग होती है, पिस्टन की आवाज़ अलग होती है, और क्लच की आवाज़ अलग होती है। तो जब हम गाड़ी जब टोटल खींचते हैं गाड़ी को, हमें 30 के 40 के आसपास गाड़ी को ले जाते हैं, उसके बाद में एक्सीलरेटर छोड़ते हैं, उसकी इसमें जब आवाज़ आती है ना, काफ़ी भद्दी आवाज़ आती है, वो जो है क्लच की आवाज़ होती है। और ये जो है सुपर एक्सल 100 में ये एक नॉर्मल आवाज़ है,
ये एक समय समय पर क्लच डाउन होने के कारण ये आवाज़ आती है, ठीक है। और इसी आवाज़ को लेते कंपनी में इसी आवाज़ को काफ़ी बड़ा कर देते हैं कि इसमें जो है इंजन का साउंड है, इंजन खुलेगा इसका, ठीक है। तो कस्टमर को समझना चाहिए सही जगह पर जाना है और मैकेनिक सही चीज़ बताएं कस्टमर को, ठीक है। बस थोड़ी सी आवाज़ को पहचानना बहुत ज़रूरी है कि आवाज़ इसमें किस तरीके की आ रही है, ठीक है। समझाना इतना ही है। पर मैंने देखा है बहुत सी जगह पर ये इसी चीज़ को लेते हुए अभी कुछ टाइम पहले जब मैं एक स्पेयर पार्ट्स लेने गया था इस दुकान पर, एक पार्ट्स वाले की पर, तो वहाँ पे एक मैकेनिक ने गाड़ी खोल रखी थी ये वाली XL100। तो पहले उसने उसका साउंड चेक किया, चला के देखा गाड़ी को, कस्टमर ने कुछ सेम प्रॉब्लम बताई थी जैसे मैंने अभी बताई आपको, ठीक है। तो उसने क्या किया, उसका पूरा इंजन खोल दिया उसका, ठीक है, मैकेनिक ने। तो मैकेनिक ने मतलब जो भी होगा उसका 4-5 हज़ार रुपये वाला आराम से खर्चा बना दिया पूरा। और खर्चा उसमें खाली बस उसमें जो है 1000 से 1200 तक का अप्रोक्स खर्चा खर्च जाता है, ठीक है। तो मैंने उस केस में ये वीडियो बनाई है। छोटी सी प्रॉब्लम और काफ़ी बड़े कर देते हैं बहुत से लोग, ऐसा काम करते हैं, ठीक है। तो कस्टमर का पैसा बचाएं, मेहनत आपकी पूरी लो, पर काम आप जो है एक नंबर करके दो, तभी आपकी जो है दुकानदार चलती है और उसी जो है विश्वास पे आपका जो मैकेनिज्म जो होता है वो चलता है। सो आई हो आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कर देना और अगली वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसी वीडियो आपके लिए समय समय मिलती रहे। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, भारत, वंदे मातरम, बाय बाय।